क्या दोस्तों आप बुखार से परेशान हैं, जुखाम से परेशान हैं, खांसी से परेशान हैं, हॉस्पिटल में दवा लेते लेते परेशान हैं, मेडिकल से दवा खाते खाते परेशान हैं? तो हम एक लाए पुराने जमाने का नुस्खा जिसे चिरैता बोला जाता है। ये ऐसा चिरैता है जो 3 महीना 4 महीना से बुखार जड़ से उखाड़ फेंकता है। तो इसको भी आप पीस करके इसका यूज कर सकते हैं, एक बार ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि इस समय बुखार खांसी जुकाम का सीजन चल रहा है। हॉस्पिटल में जाइए तो वहाँ लाइन लगा हुआ है, चारों तरफ दिख रहे हैं महामारी हो गया बुखार जुकाम खांसी। तो एक बार इसको यूज कर सके। इसका नाम है चिरैता दोस्तों। और ऐसे ही वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को लाइक और शेयर करें।